सर आपका नाम क्या है? शंभुनाथ तिवारी, ग्राम प्रधान चंद्रौटा, विकास खंड, विकास खंड पंचमढ़ी, जनपद। कुशीनगर। सर मामला क्या है, आपके गांव में अवैध अतिक्रमण किया गया है, वो ज़मीन कैसी है सर? सर वो ज़मीन आबादी की है। आबादी में पूर्व से रास्ता चल रहा था। 2010 और 15 के बीच में वर्तमान प्रधान द्वारा जो है खड़ंजा कराया गया था। जी उस खड़ंजे पर इंटरलॉकिंग के कार्य मेरे द्वारा कराया जा रहा था, जी जिसमें जो है रामनाथ पुत्र सिंहासन जी और सुधाकर मिश्र जो पुत्र महंत, हरे राम छोटे लाल पुत्र महंत और हेमंत पुत्र जो है रामनाथ, लोगों ने आदि लोगों ने जो है खड़ंजे पर वाद विवाद कर और ज़बरदस्ती से उस खड़ंजे के ऊपर इंटरलॉक कार्य के चलने के बावजूद भी उस पर अपने ज़बरदस्ती अपने दमंगी और पैसा बलपूर्वक से खड़ंजा पर जो है दीवार चढ़ा दिया गया। क्या वो दबंग किस्म के व्यक्ति हैं? हाँ, वो लोग अपने पर कहते हैं कि मैं पार्टी के आदमी हूँ, भाजपा कार्यकर्ता में काम करता हूँ, भाजपा वाले के सामने तुम लोगों का काम कोई नहीं। मेरे सुनने में ये आया है कि उनका कोई लड़का है, वो भी कहीं। हाँ, वह उनका एक सुधाकर मिश्र का एक लड़का है जो गाजियाबाद या नोएडा में रहता उसका है। नाम क्या है उसका? रजनीकांत मिश्र नाम है उसका। वो कहता है कि मैं क्राइम ब्रांच के ब्यूरो चीफ हूँ, मेरे सामने पुलिस या जिलाधिकारी कोई भी काम मेरे जो कहूँगा वही कहेंगे। जैसे सुनने में सूत्रों के अनुसार ये भी ज्ञात हुआ है कि पुलिस अधीक्षक कुशीनगर राजीव नारायण मिश्रा को रिश्तेदार भी अपना बताता है। वह कहता है, वो रजनीकांत मिश्र कहता है कि कप्तान कुशीनगर मेरे रिश्तेदार हैं। ऐसा वक्तव्य वह लड़का जो है बोलता है। और रिश्तेदार है या नहीं है मैं नहीं बता सकता। तो क्या सर, इसमें अगर जो कार्रवाई नहीं, अवैध अतिक्रमण हटाया नहीं गया और समाचार प्रकाशन के बाद से अगर जो कोई कार्रवाई नहीं होती है, तो इसके लिए क्या आमरण अनशन और धरने को भी आप बाध्य होंगे? इसके लिए मैं तर्ज पर उच्च अधिकारी अपना उप जिलाधिकारी महोदय तमकुही राय से मिल चुका हूँ, यहाँ जिलाधिकारी से पत्र के माध्यम से मिल चुका हूँ, अपने थानाध्यक्ष को भी इस सूचना को मैं दे चुका हूँ और जो भी इस संबंधित अधिकारी, मेरे खंड विकास अधिकारी, जो भी हमारे ऊपर के अधिकारी हैं, सबको मैं सूचना दे चुका हूँ कि इस तरह के गांव सभा चंद्रौटा में पूर्व खड़ंजे के ऊपर जो है दीवार अतिक्रमण कराया गया है। इसके लिए लगातार मैं लगे हूँ कि कब तक यह अतिक्रमण हटाया जाए। यह आश्वासन मिल रहा है मगर मौके पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं। कोई कार्रवाई नहीं हुई। डीएम द्वारा आदेश भी किया गया? हाँ, डीएम द्वारा जो है हमको ही राज एसडीएम को जो है आदेश किया गया कि मौके पे जाकर जो है अतिक्रमण के विरुद्ध कार्रवाई करें, अतिक्रमण को हटाया जाए। एसडीएम साहब ने कोई कार्रवाई अभी तक नहीं की? कार्रवाई नहीं।